पेरेंट्स, ये आपके लिए है, बच्चों को सर्दी जुकाम से बचाने के लिए थोड़ा सा अजवाइन और ये थोड़ी सी लौंग, लौंग, 2-3 पुत्ती। 2-3 लहसुन की हाँ पुत्ती। हाँ, और अच्छे से भूनना है। हाँ, इसको थोड़ा सा अच्छे से भूनना है। इसको कपड़े में डालकर इस तरह से इसकी पोटली बना लो। ये हमारी पोटली रेडी है। फिर इस पोटली को बच्चे के पास रख दो। जब वो सोएगा तो जब सांस लेता है तो थोड़ा थोड़ा उसके में जाता है, तो सर्दी जुकाम से ही हमारा बच्चा बचा रहता है ना।